आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि छोटे बच्चों को जब स्तनपान कराती है महिलाएं तो उनको हिचकी आने लगती है। उस हिचकी को हम किस तरह से बंद कर सकते हैं या क्यों उनमें हिचकी आती है बच्चों में, इसी टॉपिक पर बात करेंगे। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। स्तनपान कराने वाली महिलाओं को बहुत ज्यादा टेंशन होती है कि बच्चा दूध पीते पीते एकदम से हिचकी करने लगता है, और ये वास्तव में बहुत ज्यादा समस्या लगती है क्योंकि छोटा सा बच्चा होता है और उसे हिचकी आती है तो हमें बहुत टेंशन हो जाती है। तो इसके लिए हमें ज्यादा कुछ ऐसे उपाय नहीं करने हैं, बस थोड़ा सा ध्यान रखना। बच्चे को किस टाइम दूध पिलाना चाहिए या कितनी देर में दूध पिलाना चाहिए या फिर बच्चे को किस तरह से दूध पिलाना चाहिए, ये बहुत छोटी छोटी बातें होती है लेकिन ध्यान रखनी होती है। हम कई बार ऐसी गलतियां कर देते हैं जिसके कारण हमारे बच्चे को एकदम से हिचकी चालू हो जाती है। छोटे बच्चों में जब स्तनपान करा रही होती है महिलाएं तो देखा गया है कि दूध के साथ में अगर हवा थोड़ी सी भी अंदर चली जाती है बच्चे के मुंह में तो बच्चों को एकदम से हिचकी आने लगती है। तो इसमें डरने वाली ऐसी कोई बात नहीं होती है। ये हिचकी आती है लेकिन वो तुरंत ठीक ना हो तो हमें टेंशन रहता है, बाकी ऐसी कोई बात नहीं है। जब माँ स्तनपान कराती है तो इस बात का ध्यान रखिए कि बच्चा दूध पीते टाइम उसके मुंह में एकदम से हवा ना जाए। तो ये छोटी सी बात अगर माताएं ध्यान दें तो अपने बच्चे को हिचकी आने से रोक सकते। कई बार बच्चा थोड़ी थोड़ी देर में ही दूध पी लेता है जिसकी वजह से भी पेट भर जाता है और उसका आहार ज्यादा हो जाता है, इस कारण भी हिचकी आना लग जाती है। लेकिन हिचकी आने से बच्चा बहुत परेशान हो जाता है, वो चिड़चिड़ा हो जाता है, रोने लगता है और हम सोचते हैं कि उसको शायद फीडिंग करवानी है। तो ये बात ज्यादा ध्यान ना दें। अगर दूध पिया हुआ है, उसने उसका पेट अगर भरा हुआ है तो उसे दूध ना पिलाए, इसके कारण भी हिचकी आती है। तो छोटी सी बात है लेकिन अगर महिलाएं ध्यान दे तो इस पर बिल्कुल ठीक किया जा सकता है, हिचकी बिल्कुल ठीक की जा सकती है। मतलब अगर बच्चे का पेट भरा हुआ है तो उसे दूध, कई बार बच्चा दूध पी रहा होता है और दूध एकदम से ऊपर निकलने लगता है जिसको हम बोलते हैं कि उल्टी करना। लेकिन कई बच्चों में ऐसा होता है, ये एक आम समस्या होती है, उसकी वजह से भी बच्चों को हिचकी आने लग जाती है। जैसे बच्चे ने दूध पिया और हमने डकार नहीं दिलवाई या उसको ऊपर नीचे कर दिया, उसको थप थप कर दिया जोर से, तो कई बार बच्चे फंस जाता है गले में और हिचकी आने लग जाती है। लेकिन इसमें घबराने वाली बात नहीं है। बच्चे ने अगर फीडिंग करी है तो तुरंत उसे कंधे पर रस्सी रखकर और एक बार आप उसे डकार जरूर दिलवाइए ताकि बच्चे का दूध पेट के अंदर नीचे तक उतर सके और उसे फिर हिचकी चालू ना हो। तो ये छोटी सी बात महिलाएं जरूर ध्यान दें, स्तनपान कराने वाली महिलाएं, कि अगर बच्चे ने दूध पिया है तो उससे आप जरूर डकार दिलवाइए। डकार दिलाना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। कई बार बच्चों को डकार जल्दी आ जाती है, कई बार उन्हें टाइम लगता है, तो माताएं थोड़ा सब्र करें और उन्हें डकार जरूर दें। स्तनपान कराने वाली महिलाएं स्तनपान ना करा के और बच्चों को पाउडर वाला दूध पिलाती है, ये कोई खराबी वाली बात नहीं होती है। लेकिन कई बार देखा गया है कि जो पाउडर वाला दूध बच्चों को बना के देते हैं वो एलर्जी कर देता है और बच्चों को इसके कारण भी हिचकी चलने लगती है। तो इस बात पे आप जरूर ध्यान दीजिएगा कि जब बच्चों को दूध पिला रहे हैं, अगर आप मिल्क का पाउडर वाला दूध बना के पिलाते हैं तो एक बार दो बार आप देख लीजिए कि जब भी आप इस तरह का दूध पिलाते हैं तो क्या हिचकी आती है। इस बात पर जरूर ध्यान दीजिए। ये मिल्क पाउडर जो हम बनाते हैं कई बार इससे बच्चों को एलर्जी होती है और हमें पता नहीं होता है, तो ये एक गंभीर समस्या बन सकती है। तो आप पहले 1 या 2 दिन चेक करिए कि इसकी वजह से तो बच्चे को कोई हिचकी नहीं चल रही है, उसे कोई एलर्जी तो नहीं है। उसी के बाद में आप पाउडर वाला दूध चालू रख सकते हैं। तो ये माताएं जरूर ध्यान दें, स्तनपान कराने वाली महिला इस बात का जरूर ध्यान दें कि बच्चे को अगर आप पाउडर वाला दूध पिलाते हैं तो उसे 1 या 2 दिन देखिए कि उसको हिचकी आ रही है। अगर आती है तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, वो आपको और अच्छी क्वालिटी का पाउडर देंगे जिसकी वजह से आप बच्चों को फीडिंग करवा। माताएं ध्यान दीजिए कि फीडिंग करवाते टाइम बच्चे का सिर हमेशा ऊपर की तरफ रखें, उसके सिर के नीचे आप हाथ जरूर रखिए ताकि बच्चे का दूध पिया हुआ हमेशा नीचे की तरफ उतरे। हमेशा स्तनपान करते टाइम बच्चे का सिर इस तरह ऊपर रहेगा तो बच्चा आराम से दूध पी पाएगा, उसे कोई हिचकी नहीं चलेगी और वो डकार भी आराम से ले पाएगा, उसके गले में कुछ नहीं फंसेगा। और एक बात और है जो बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट है कि जब छोटा बच्चा अगर घर में दूध पीता है तो उस टाइम पे आप डीओ, इत्र या ऐसे परफ्यूम, ऐसे कोई भी मतलब हाइजीनिक ऐसी कोई सी भी चीज आप यूज मत करिए। कई बार क्या होता है कि इनकी खुशबू से बच्चों के गले में बहुत प्रॉब्लम हो जाती है और सांस लेने में तकलीफ होती है और ये बात हम लोग नहीं समझ पाते। ये बात हमेशा ध्यान रखिए कि जब भी आपके घर में बिल्कुल छोटा सा बाबू है तब तक आपको डीओ, इत्र, परफ्यूम इन सब चीजों से दूर रहना चाहिए। उनकी खुशबू बच्चे बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं जिसके कारण उनको एलर्जी हो सकती है, उनको कोई प्रॉब्लम हो सकती है, उन्हें सांस लेने में दिक्कत हो सकती है, उन्हें सांस जैसी गंभीर समस्या भी हो सकती है।
तो ये छोटे सी बात को अगर सभी स्तनपान कराने वाली महिलाएं ध्यान रखे, वो खुद भी इस चीज का प्रयोग ना करे और घर में भी अगर कोई करता है तो उसे उसका प्रयोग ना करे, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा खराब होता है। उसकी खुशबू से बच्चों को बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये चीज स्तनपान कराने वाली महिलाएं बिल्कुल ध्यान दें इस बात का कि अपने बच्चों को इन चीजों से दूर रखिए। अगर कोई घर के अंदर ऐसा व्यक्ति आ भी जाता है जिसने डीओ परफ्यूम कुछ लगा रखा है, तो आप उस बच्चे को उससे दूर रखिए, क्योंकि उसको उससे एलर्जी हो सकती है और वो स्तनपान करते टाइम वो दिक्कत कर सकता है। तो ये छोटी सी बात भी आपको जरूर ध्यान, बच्चे को हमेशा स्तनपान कराते टाइम ध्यान दें कि वातावरण भी अच्छा होना चाहिए। ज्यादा शोर शराबा वाली जगह बच्चों को दूध ना पिलाए। जब भी बच्चे को दूध पिलाए तो बिल्कुल शांत जगह पे दूध पिलाए, क्योंकि कई बार बच्चा स्तनपान करने के बाद सो जाता है, ये सब जानते हैं। तो ये बात बिल्कुल छोटी सी है, लेकिन हमें बच्चों को ज्यादा शोर में नहीं रखना है। अगर छोटा बच्चा है तो उसे हमें बिल्कुल शोर वाली जगह नहीं रखना है, उसे ऐसी जगह ही दूध पिलाना है जहाँ पर ज्यादा आवाज ना हो, जहाँ ज्यादा म्यूजिक ना हो। तो हमेशा स्तनपान कराने वाली महिला इस बात पर भी जरूर ध्यान दें। और अगर ये सारे छोटे से पॉइंट, छोटी सी बातें अगर आपको मेरी पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। थैंक यू सो मच।